साहब अब फिर से दारू पड़ी बंद है। जाओ क्या हुआ? मैं खराब एक काम करो, इनको ले जाओ हॉस्पिटल में, इलाज नहीं हो पाएगा, लेके जाओ। अब अपना सीढ़ी उतरना ही नहीं है, दिक्कत होता है। कैसे लेके डॉक्टर साहब? एक काम करो पापा ना, हमको काहे पकड़ी तो खांसी और सकते वक्त खाए नहीं जाओ पहुंचा वाला खा लो। अरे कहाँ है भाई? डॉक्टर कहा था कि आप भर के बाहर जाओ। अब कहा कहीं यार होम घर ले चलो। अरे लेके चली है मतलब आपकी तो और होम्योपैथी से दवाई। पापा अरे वो आगो ऐसे तो पड़ा जाओ नहीं पड़ा रहा, कोई घर पर खास पहुंच जाएगा।